ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ତୁମେ ଭିୟୁ ଅପସନ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ। ଏବେ ଆସ ପ୍ରଥମେ ଶେଷ କ୍ଲାସର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। କହିପାରିବ ଆମେ ଭିୟୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ? ରାଇଟର ପେଜ୍ର ଭିୟୁ ଅପସନ୍କୁ ଆମକୁ ପେଜ୍ରେ ଦେଖାଯାଉଥିବା ଫଙ୍କସନ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଲୁଚାଇବା ପାଇଁ ଏବଂ ପୂର୍ବରୁ ଲୁଚିଥିବା ଫଙ୍କସନ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଦେଖାଇବା ପାଇଁ ସାହାଯ୍ୟ କରିଥାଏ। ପ୍ରିଣ୍ଟ ଲେଆଉଟ୍ ଏବଂ ୱେବ୍ ଲେଆଉଟ୍ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ କି? ଯେତେବେଳେ ପ୍ରିଣ୍ଟ ଲେଆଉଟ୍ ବ୍ୟବହାର କରୁଛ, ତୁମର ପେଜ୍କୁ ଗୋଟିଏ ସାଧାରଣ ଆକାରରେ ଦେଖିପାରିବ ଏବଂ ତୁମେ କେଉଁ ପେଜ୍ରେ କାମ କରୁଛ ତାହା ମଧ୍ୟ ଦେଖିପାରିବ। ୱେବ୍ ଲେଆଉଟ୍ରେ ତୁମେ ତୁମର କେବଳ ଗୋଟିଏ ପେଜ୍ ଦେଖାଇପାରିବ ଯାହାକି ବଡ଼ ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ ଥାଏ। କହିପାରିବ ଡ୍ରଇଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍କୁ ତୁମେ କିପରି ହଟାଇ ପାରିବ? ଡ୍ରଇଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍କୁ ହଟାଇବା ପାଇଁ ଆମକୁ ପ୍ରଥମେ ଭିୟୁ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବାକୁ ହେବ। ତାପରେ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଅପସନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବାକୁ ହେବ। ତାପରେ ଡ୍ରଇଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କରିବାକୁ ହେବ। ଏହା କରିବା ଦ୍ୱାରା ଡ୍ରଇଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ହଟିଯିବ। କହିପାରିବ ଆମେ ଫାଇଣ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ରିପ୍ଲେସ୍କୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ? ଫାଇଣ୍ଡ ଦ୍ୱାରା ଆମେ କୌଣସି ଶବ୍ଦକୁ ଆମ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ ଖୋଜି ପାରିଥାଉ ଏବଂ ରିପ୍ଲେସ୍ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ସେହି ଶବ୍ଦକୁ ଆମେ ଚାହୁଁଥିବା ଶବ୍ଦ ଦ୍ୱାରା ରିପ୍ଲେସ୍ କରିପାରିଥାଉ। ଏବେ ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ନିଜର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ପାୱାର ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ ଶିଖାଯାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମ ଦ୍ୱାରା ରାଇଟର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି, ତେବେ ତୁମେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ମନ ଦେଇ ଦେଖ ଏବଂ ସେଥିରୁ ଶିଖ। ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ଦ୍ୱାରା ରାଇଟର ପେଜ୍କୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ବାମ ହାତର ଗୋଟିଏ ଆଙ୍ଗୁଳିରେ ୱିଣ୍ଡୋ ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ ଏବଂ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଆଙ୍ଗୁଳିରେ ଆର୍ ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଆସିବ ଯାହାକୁ ରନ୍ କମାଣ୍ଡର ବକ୍ସ କୁହାଯାଏ। ଏଥିରେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ସ୍ପେସ୍ ନ ଦେଇ ଏସ୍ ରାଇଟର ଲେଖ। ତାପରେ ଓକେ ବଟନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ରାଇଟରର ପେଜ୍ ଓପନ୍ ହୋଇଯିବ ଯେଉଁଭଳି ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ଏବେ ଆସ ଆଜି ସେହି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା ଯାହା ଆମେ ଆଜି ଶିଖିବା। ତୁମେ ଆଜି ପ୍ରିଣ୍ଟ ଲେଆଉଟ୍ ଏବଂ ୱେବ୍ ଲେଆଉଟ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରି ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ତୁମେ ମଧ୍ୟ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଏବଂ ଟେକ୍ସଟ ବାଉଣ୍ଡ୍ରିକୁ କିପରି ଲୁଚାଯାଏ ଏବଂ ଦେଖାଯାଏ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ସେହିଭଳି ତୁମେ ରୁଲର୍ ପାଇଁ କରିବ ଏବଂ ତାପରେ ଫୁଲ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଏବଂ ଜୁମ୍ ଅପସନ୍ର ମଧ୍ୟ ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ଏବେ ତୁମକୁ ଦେଖାଇଥିବା ଲାଇନ୍କୁ ତୁମେ ଟାଇପ୍ କର ଏବଂ ଏହାକୁ 10 ଥର କପି ପେଷ୍ଟ କର। ମନେ ରଖିବ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲାଇନ୍ଗୁଡ଼ିକ ନୂଆ ଲାଇନ୍ରେ ଆସିବା ଆବଶ୍ୟକ। ଯଦି କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି, ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ମନ ଦେଇ ଦେଖ ଏବଂ ସେଥିରୁ ଶିଖ। ଏବେ ଦିଆଯାଇଥିବା ଲାଇନ୍ଟିକୁ କପି ପେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମକୁ ଲାଇନ୍ଟିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ହେବ। ଏବେ ତୁମକୁ ଶିଖାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମ ଦ୍ୱାରା ଲାଇନ୍ଟିକୁ ପ୍ରଥମେ କପି କର ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏଥିପାଇଁ ତୁମେ ମାଉସ୍, ଟଚ୍ ପ୍ୟାଡ୍ କିମ୍ବା ସିଫ୍ଟ ଏରୋ କି ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏହାପରେ ନିଜର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍କୁ ଏଡିଟ୍ ମେନୁ ପାଖକୁ ନେଇକି ଯାଅ।
जेउं भली वीडियो रे देखा जाय छि एवं गटिए थरो क्लिक करो। एहा परे सेठार थिबा कॉपी ऑप्शन उपरे गटिए थरो क्लिक करो। कॉपी करिया पई तुमे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस सी मध्यम व्यवहार करि परिबो। एबे एहा को पेस्ट करिया पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को लाइन लो शेष को आनी गटिए थरो क्लिक करो जेउं भली वीडियो रे देखा जाय छि। एहा परे एंटर बटन दबाओ कारण आमको पेस्ट करिया पई थिबा लाइन गुडी को नुवा लाइन रे आसीबा आवश्यक। एबे पेस्ट करिया पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू पाख को पुनर्बार नै कि जाओ एवं गटिए थरो क्लिक करो। एहा परे सेठार थिबा पेस्ट ऑप्शन उपरे गटिए थरो क्लिक करो। तुमे देखि परिबो तुमे कॉपी करथिबा लाइन टी पेस्ट होई जाय छी एवं सेही पर जदि आउ थरे पेस्ट करू छो तेबे आउ गोटे लाइन आसी जिवो। एबे एही लाइन टी सेही लाइन सह आसी गला कारण तुमे एंटर बटन दबाई नथिलो। एबे एहा को अंडू करी पुनर्बार एंटर बटन दबाओ एवं आउ थरे एडिट मेनू को जाई पेस्ट ऑप्शन उपरे क्लिक करो। सेही परी आउ थरे एंटर बटन दबाओ एवं आउ थरे एडिट मेनू को जाई पेस्ट ऑप्शन को गटे थर क्लिक करो। जेउं भली वीडियो रे देखि पारु छो सेही भली आउ थरे एंटर बटन दबाओ एवं आउ थरे एडिट मेनू को जाओ एवं सेथिरो पेस्ट ऑप्शन उपरे गटे थर क्लिक करो। एही परी भाबरे तुमे एडिट मेनू रो कॉपी पेस्ट करि परिबो। एबे तुमे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वी बटन प्रेस करी एही लाइन गुडी को मध्य पेस्ट करि परिबो। एबे शॉर्टकट कमांड व्यवहार करी वीडियो रे देखाइथियो भली आउ पांचटी लाइन को कॉपी पेस्ट करो। पेस्ट कला परे मने रखियो प्रथमे एंटर बटन दबायको हेबो एवं ता परे पेस्ट पई कंट्रोल प्लस वी बटन को व्यवहार करो। एही परी भाबरे तुमे 10टी लाइन कॉपी पेस्ट करि परिबो। एबे आसो व्यू मेनू रो अभ्यास आरंभ करिबा। तबे प्रथमे जाओ एवं तुमे किपरि फॉर्मेटिंग टूलबार को लुचाइबो तहा देखाओ। जदि किछि असुविधा हेउछि एही वीडियो को मन देई देखो एवं वीडियो द्वारा सीख। एबे फॉर्मेटिंग टूलबार को हाइड करिया पई अथवा लुचाइबा पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू पाख को लेकि जाओ जेउं भली वीडियो रे देखा जाय छि एवं गटिए थर क्लिक करो। एहा परे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को टूल बार लेखाइत ऑप्शन पाख को लेकि जाओ एवं ता परे एवं सेठा देखि पारिबो आउ गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं सेठारे फॉर्मेटिंग लेखाइत ऑप्शन उपरे गटिए थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो फॉर्मेटिंग टूल बार टी लुचि जाय छि अथवा हाइड होय जाय छि। एवं ता परे जाओ एवं टेक्स्ट बाउंड्री को हटाओ एवं पुणी थरे जदि किछि असुविधा होउ छि एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो। एबे टेक्स्ट बाउंड्री को लुचाइबा अथवा हाइड करिया पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू ऑप्शन पाख को नै कि जाओ जेउं भली वीडियो रे देखि पारु छ एवं गटिए थरो क्लिक करो। सेठे तुमे देखि पारिबो टेक्स्ट बाउंड्री लेखाइतबा ऑप्शन उपरे गटिए थरो क्लिक करो जेउं भली वीडियो रे देखि पारु छ। एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो टेक्स्ट बाउंड्री गुडी को हटि जैछि। एबे ड्रॉइंग टूलबार को हटाओ एवं जदि किछि असुविधा होउछि एही वीडियो को देखि सीख। एबे ड्रॉइंग टूलबार को हाइड अथवा लुचाइबा पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू पाख को नेकि जाओ जेउं भली वीडियो रे देखा जायछि एवं सेठारे गटिए थरो क्लिक करो। तापरे सेठारे टूलबार लेखाइत ऑप्शन पाख को निजर कर्सर नेकि जाओ आउ गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं सेठारे लेखाइतवा ड्रॉइंग ऑप्शन उपरे गटिए थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो ड्रॉइंग टूल बार टी हटि जायछि। एही भली भाबरे तुमे ड्रॉइंग टूल बार को लुचाई पारिबो। तापरे तुमरो पेज रे
नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर गुड़ी को आनो जदि किछि असुविधा होउछि एही वीडियो को देखो एबे नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर गुड़ी को निजर राइटर फाइल देखिया पई हेले प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू पाख को नेकी जाओ जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं गोटे थर क्लिक करो सेठे गोटे ऑप्शन आसीबो तुम्हें देखि पारिबो नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर बोली बॉक्स रे लिखा हि थिबो ताकु गोटे थर क्लिक करो तुम्हें देखि पारिबो वीडियो रे देखा हितो बोली तुम पेज रे नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर गुड़ी को आसी जाइ छि। एबे स्टैंडर्ड टूल बार को लुचाओ एही वीडियो को देखो जदि किछि असुविधा होउछि एबे स्टैंडर्ड टूल बार को हाइड अथवा लुचाइया पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू ऑप्शन पाखो को नेकि जाओ एवं गोटे थर क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखि पाउछो एहा परे सेठारे लेखाइ दुआ टूल बार ऑप्शन पाखो को जाओ आ गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं सेठारे लेखाइ दुआ स्टैंडर्ड ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो स्टैंडर्ड टूल बार लुचि जाइछि अथवा हाइड होइ जाइछि। ता परे तुम्हें किपरि पेज रो साइज को कमाइबो ताहा देखाओ एवं जदि किछि असुविधा होउछि एही वीडियो को देखि सीख। एबे पेज रो साइज को छोट करिया पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को राइटर पेज रो तळ भाग रे थिबा ऑप्शन पाखो को नेइके आस जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं सेठर थिबा माइनस ऑप्शन उपरे क्लिक करो तुम्हें देखि पारिबो एतरे क्लिक कले तुम्हारो पेज रो साइज छोट हो जाउछि। एई भली भाबरे तुम्हें एहा को प्रेस करी पेज रो साइज को छोट कर पारिबो। एबे फॉर्मेटिंग टूल बार को पुनर्बार आनो एवं जदि किछि असुविधा होउछि एही वीडियो को देखि सीख। एबे आमे लुचाई थिबा किंबा हटाई थिबा टूल बार गुड़ी को पुनर्बार पाया पाई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मनु ऑप्शन पाक को नेकी जाओ जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछ एवं गोटे थर क्लिक करो एहा परे सेठार थिबा टूल बार ऑप्शन पाक को कर्सर नियो आ गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं सेठारे प्रथमे फॉर्मेटिंग ऑप्शन उपरे क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो फॉर्मेटिंग टूल बार आसी जाइछि। एबे ड्राइंग टूल बार को पुनर्बार आनो एवं जदि किछु असुविधा होउछि एही वीडियो को देखि सीख। एबे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू ऑप्शन पाख को नेकि जाओ टूल बार को पुनर्बार पाया पई जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं गोटे थर क्लिक करो। एबे टूल बार ऑप्शन पाख को आउ थरे नियो एवं ड्राइंग ऑप्शन उपरे क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछ एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो ड्राइंग टूल बार आसी जाइछि। एबे नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर गुड़ी को हटाओ जदि आवश्यक एही वीडियो रु सीख। एबे कर्सर को पुनर्बार व्यू ऑप्शन पाख को नियो एवं गोटे थर क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर को पुनर्बार पाया पई सेठारे लेखा हितबा नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर उपरे गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम राइटर पेज रे नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर गुड़ी को हटि जाइछि। ता परे टेक्स्ट बाउंड्री को पुनर्बार आनो एवं जदि किछि असुविधा होउछि एही वीडियो को देखि सीख। एबे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू पाख को नियो एवं गोटे थर क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं टेक्स्ट बाउंड्री को पुनर्बार पाया पई सेठारे लेखा हितबा टेक्स्ट बाउंड्री ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम राइटर पेज रे टेक्स्ट बाउंड्री पुनर्बार आसी जिवो। एबे स्टैंडर्ड टूल बार को पुनर्बार आनो एवं जदि किछि असुविधा होउछि एही वीडियो को देखि सीख। एबे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू पाख को नियो एवं गोटे थर क्लिक करो
जेउं भळी वीडियो रे देखा जाय छी एवं एबे टूल बार ऑप्शन पाको को नियो निजरा कर्सर सेठरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं सेठरे स्टैंडर्ड लेखाई थिवा ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो जेउं भळी वीडियो रे देखा जाय छी एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो स्टैंडर्ड टूल बार पुनर्बार आसी जाय छी जदि एहा तुमे देखि पारो ना हो तो वीडियो रे करा जाय थिवा भळी एहि परि बारे सेठरे क्लिक कले एहा आसी जिवो एवं वर्तमान शेष रे तुमर पेज रो साइज को 100% करो एवं पुनर्बार जदि किछि असुविधा हेउछि एहि वीडियो को देखि सीख एबे पेज रो साइज को 100% करिया पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को पेज रो तळे थिबा जूम ऑप्शन पाखो को नियो एवं सेठा थिबा प्लस ऑप्शन उपरे क्लिक करो तुमे देखि पारिबो तुमर पेज बड़ होई चालीछि एहि भळि भाबरे तुमे याकु 100% करो जेउ भळि वीडियो रे देखि पारुछो आमे आजिरो क्लास एहि ठारे शेष करिबा तेणु तुमे तुमर फाइल को बंद करो जदि तुमे तुमर फाइल को बंद न करुछो एवं कंप्यूटर को सठिक भाबरे बंद न करुछो एहा द्वारा तुमर फाइल खराब होई जाई पारे किंबा तुमर फाइल हटि जाई पारे जदि किछि असुविधा हेउछि एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो एही वीडियो देखि आमे आमर राइटर फाइल को किपरि क्लोज करा जाय ताहा सिखिबा एथि पई प्रथमे निजर पॉइंटर किंबा कर्सर को पेज रे थिबा क्रॉस भळि बटन पाखो को नेकी जाओ जेउं भळि वीडियो रे देखा जाय छी एहा को क्लोज बटन कुआ जाय एहा को गोटे थर क्लिक कर तुम आगरे गोटे बॉक्स आसीबो जेउं भळि वीडियो रे देखा जाय छी सेथिरे तीनोटी ऑप्शन लेखा जाय छी सेव डिस्कार्ड एवं कैंसिल जेहेतु आमे आमर फाइल को सेव करिबा नाही तेणु तुमको डिस्कार्ड उपरे क्लिक करिया पई हेबो एहा द्वारा तुमर फाइल क्लोज होई जिवो एबे तुमर कंप्यूटर किंबा सिस्टम को सठिक भाबरे बंद करो आजिरो क्लास रे तुमे समस्ते व्यू मेनू रो सब मेनू गुड़ी करो अभ्यास कलो प्रिंट लेआउट एवं वेब लेआउट एही गुड़ी को सब मेनू रो उदाहरण अटे तुमे मध्य टूल बार टेक्स्ट बाउंड्री रूलर एवं नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर को किपरि देखाइबो किंबा लुचाइबो तहार अभ्यास कलो तुमे जूम विषय रे मध्य सिखिलो कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।